हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस बीट के बारे में जिसकी पत्तियां कांटेदार होती हैं और ये काफ़ी नुकीली होती हैं। अगर ये शरीर पर लग जाए तो खुजाट और इचिंग की प्रॉब्लम होती है। इसके बहुत सारे मेडिसिनल पर्पस होते हैं। इसका उपयोग लीवर और स्टोमक की प्रॉब्लम के लिए किया जाता है और ब्लड कोलेस्ट्रॉल डिटॉक्सिफिकेशन के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके जो है सिरप और कैप्सूल भी आते हैं। मिल्क थिस्ल के जो कैप्सूल सिरप होते हैं उसको डॉक्टर की सलाह के हिसाब से लें। अगर हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू फॉर